वालेकुम दोस्तों, तो कैसे आप उम्मीद है सब ठीक होंगे। खास दोस्तों मेरा भाई अभी पिज्जा वाला केज में आए हुए हैं क्योंकि अभी आपको पता है ना ईद, आज ईद है तो फिर हमने कहा आज भी वीडियो बना लेते हैं। वैसे है ना मैं थे तो फ्री इसलिए मेरे भाई ने कहा आज मैं भी चलता हूँ उसके पास वीडियो बनाने। देखो अब इसको यहाँ से हटाएंगे। देखिए कितना ये हमारे बेबी, वो हमारे छोटे से बेबी जैक। तो इसका नाम मैंने इसलिए क्या है, इसका नाम मैंने खुद जैक कर दिया। अब इसको हम फीड भी नहीं करवा सकते। क्यों? क्योंकि इसका अब वो खुद करवाता है। ये देखो ये बड़ा वाला इसको रखा इसके केज ये यहाँ पे अपने मम्मा पापा के पास। अब ये हमारा मीठा जैकी, जैकी की तबीयत ख़राब है। जैकी देखो इसको क्या हुआ ये ना फीड मांग रहा है। आ जाओ इसको हम नीचे रखते हैं यहाँ पे। अब इसके बाबा कहाँ हैं? ये हैं। ये देखो ये अंदर जैसे घुस गए। इसके बाबा को पकड़ते हैं दुल्हन मुझे तो नहीं मैं पकड़ लूँगा। देखो एक मुट्ठी में पकड़ लिया इसको दिया। आसन भाई पानी तो बना था दोस्तों। मैं बिकता तो फिर से पानी भरते हैं। क्या निकला? निकलने दो बस, छोड़ो अभी। दोस्तों हमने आया हुआ है ना, हमने यहाँ से इसलिए शुरू की है क्योंकि हमारी जो दूसरी वीडियो बन रही थी ना वो अचानक से बंद हो गई, तो इसलिए हम यहाँ से शुरू दोबारा कर रहे हैं। ये देखें ईद की नमाज़ें हो रही हैं, आवाज़ें आ रही होंगी आपको। माशाल्लाह से आप सबको सबसे पहले ईद मुबारक। भाई ईद मुबारक कह दो। ईद मुबारक। हमारे सारे बीजन को ईद मुबारक। सारों को कह दो ईद मुबारक। और मैं उधर के साइड जाता हूँ उनको भी ईद मुबारक कहता हूँ। चलो दोस्तों मैंने कपड़े इसलिए क्यों नहीं पहने पे क्योंकि अभी ईद में टाइम है, तो फिर नमाज पे जाऊँगा ना तो फिर कपड़े चेंज करूँगा। राजा ईद मुबारक। हेलो एजो रानी ईद मुबारक। बटेरे का कहते हैं माशाल्लाह हमारे बतेरों ने दूजा अंडा दे दिया। दूसरा वो पड़ा है दूसरा अंडा माशाल्लाह। ये छोटा दिया है। हेलो ईद मुबारक सबको भाई। ईद मुबारक। अंडा दिखा दिया। ईद मुबारक दोस्तों। अभी पिचन को पानी नहीं दिया। पागल हमारी वीडियो भागती हो रही है सारी, और मैं जैसे ना बंद करना भूल गया। देखो फूल भर गए। इनको खोलो। वो देखो मैंने मीठू जैकी भी निकला है भाई। अब भाई नहीं बुलाना। हाँ अंदर जा। नहीं तो क्या ये उठाना तो कितना गंदगी अंदर। आने तक इसका पानी निकालो, इसका पानी निकालो। मैं जैकी को देखता हूँ क्या हो गया। जैकी दोस्तों हमारे जैकी को तो बुखार है, मुझे ही लगता है हल्का हल्का लग तो रहा है क्योंकि दोस्तों फीड नहीं मांग रहा। मतलब वैसे इसको भूख लगती है ना। अच्छा इसका पेट फुल है। अच्छा मुझे लगता है इसका पेट फुल है। मुझे ये इधर नहीं डालो। मैंने धोया है, मैंने साफ किया है इसको। किया? हाँ डाल। सारा पानी तो वेस्ट कर रहे हो। बस गिर रहा है उधर से। तो अपने जैकी को पहले जैकी को पिलाते हैं। जैकी आ जाओ। दोस्तों इसको पता नहीं किसने सिखाया पानी पीना, ये खुद पीता है। पानी पी लो। ये देखो माशाल्लाह पी लिया जैकी। कोई फुल है मुझे नहीं लगता। आज शरीफ बना हुआ है। आज तो इसको हो क्या गया, मुझे लगता है शरीफ बना हुआ। अच्छा अंदर जाओ अभी यहाँ पे। इसको दाना अभी ना कबूतर को दाना डालते हैं। इसको कुछ हो तो गया मुझे लगता है। हाँ दाना मैं डालता हूँ। दाना भी कौन हम इधर में डाल। इसको बंद कर देते हैं। अभी डालूं? अभी डालो इतना कम डाल दे। पूरा दिन चलाएंगे। ये भी तो ईद मनाई ना। ये देख इसका बाबा ये बैठे हुए। बस
ये थोड़ा सा और डाल दो। हरी खत्म करनी है बजरी बस। चलो अब इसके बाबा को ये है इसका बाबा, इसको मैंने वीडियो उतार दिया। चलो जल्दी गई हमने इसके आगे आपको बताया था जाली लगा दी है। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल ज़ैनू पट व्लॉग को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह कल, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, बाय बाय। आप सबको मैं हमारी तरफ से ईद मुबारक। बाय बाय।